अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपको अपने चैनल हेल्थ एंड केयर में खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, आज फिर आपकी खिदमत में एक नया नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ हूं। दोस्तों, आज आपको बताऊंगा कि आप किस तरह घर पर आसानी के साथ खांसी का फ़ौरी तौर पर इलाज कर सकते हैं। जी दोस्तों, बहुत आसान नुस्खे आपकी खिदमत में आज पेश करने जा रहा हूँ। तो दोस्तों, मेरी पूरी कोशिश होगी आपकी खिदमत में ऐसे ही नुस्खे पेश किए जाएँ जो कम कीमत और आसानी से घर पर तैयार कर सकें। तो दोस्तों, याद रहे, हमारे ऐसे तमाम नुस्खाजात को हासिल करने के लिए हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी कोई भी फ़ायदेमंद वीडियो आपसे मिस ना हो जाए। तो चलिए अब हम अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। दोस्तों, खांसी की बहुत सी वजूहात हैं, जिनमें सर्दी लगना, दायमी नज़ला ज़ुकाम, गर्दो गुबार, गर्म हवा, सर्द हवा, धुआं, बुखार, नज़ला, वबाई खसरा, नमूनिया, अमराज़ कल्ब, मैदा जिगर की बीमारियां और बाज़ दफ़ा तो वबाई तौर पर भी फैल जाती है। तो बाज़ औक़ात ये अक्सर चिकनाई वाली चीज़ें खाने के बाद या मीठी चीज़ें खाने के बाद ठंडा पानी पीने से भी अमूमन तौर पर खांसी हो जाती है। तो इसकी खांसी की बहुत सी वजूहात हैं और इसमें ख़ास तौर पर दो इसकी अक़साम हैं, जिनमें एक खुश्क खांसी होती है और एक तर खांसी होती है। तो आज मैं आपकी खिदमत में ऐसे नुस्खे पेश करने जा रहा हूं जो इन दोनों खांसियों को इंशाल्लाह मुकम्मल तौर पर ठीक करेंगे। सबसे पहले तो आपने दोस्तों अदरक का अरक निकाल लेना है और फिर उसके बाद 1 चम्मच अदरक के अरक का या रस का और 1 चम्मच आपने शहद का मिलाकर इन दोनों को जो है वो आपने पी लेना है। इंशाल्लाह बहुत जल्द आपकी खांसी जो है दूर हो जाएगी। फिर दूसरा तरीका यह है कि आटे को आपने छान लेना है, कम से कम 5 तोले जो है उसको छान लें और उसको पानी में डालकर खूब उबालें, ठीक है। और फिर उसमें आपने क्या करना है कि नमक या मीठा शामिल करके इस पानी को पिएं, खांसी ख़त्म हो जाएगी। और फिर उसके बाद आपने क्या करना है कि ठंडा पानी हरगिज़ नहीं पीना। नंबर तीन में आपने क्या करना है कि उबले हुए अंडे की जर्दी ले लें और उसे शहद में मिलाकर खाएं। इस अमल से सख्त खांसी भी, जो बुरी से बुरी खांसी भी है, वो भी शिफा पाती है। उसके बाद दोस्तों आपने क्या करना है कि 20 ग्राम गंदम को पानी में जोश दे लें, उसको उबाल लें, फिर इस पानी को छान लें और इसमें फिर आपने 1 ग्राम की मिकदार जितना नमक मिलाकर इसे पीने से भी खांसी का ख़ात्मा जो है मुकम्मल तौर पर हो जाता है। और अगर फिर भी आपकी खांसी ठीक ना हो रही हो तो आपने कच्चे अमरूद को आग पर सेक लेना है, उसको सेक दे देनी है। फिर उसमें आपने उसको काट कर नमक मिलाकर आपने खाना है। इससे भी काफ़ी हद तक जो है खांसी ठीक हो जाती है। तो मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई होगी तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी कोई भी फ़ायदेमंद वीडियो आपसे मिस ना हो जाए।